बनाएंगे बिना मशीन बिना गन्ने का जूस। तो आधा गुड़ ले लिया, इस गुड़ को हमें बढ़िया से कद्दूकस कर लेना। एक ग्राइंडिंग जार लेंगे, ग्राइंडिंग जार में सारा गुड़ ट्रांसफ़र कर लेंगे। और यहाँ पर मैंने कुछ पुदीना पत्ती ली थी, इनको भी डाल देंगे। यहाँ पर एक नींबू लिया, इसका रस निचोड़ देंगे। और 3 से 4 आइस क्यूब लिया था, ये भी अब डालेंगे हम। अब बिना पानी डाले हमें बढ़िया से ग्राइंड कर लेना। देख सकते हैं बढ़िया से हमने ग्राइंड कर लिया है। अब यहाँ पर हम डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग काला नमक और 2 गिलास के करीब पानी ठंडा डालेंगे। और बढ़िया से फिर से इसको हमें ग्राइंड कर लेना। देख सकते हैं कितना झागदार हमारा गन्ने का रस बनकर तैयार हो गया। एक छन्नी लेंगे और सारा जूस छान लेंगे। अब यहाँ पर 2 गिलास लेंगे, दोनों गिलास में रस को ट्रांसफ़र कर लेंगे। देख सकते हैं हमारा गन्ने का जूस पूरी तरह से बनकर तैयार हो गया। बिना मशीन बिना गन्ने का जूस बनकर तैयार हो गया। आप लोग भी ज़रूर घर पे ट्राई कर। आप लोगों को रेसिपी कैसी लगी ज़रूर कमेंट करके बताइएगा।